Assalamu alaikum. Welcome to Dr. Rizwan Chaudhary lectures. So today topic is about antidepressant and drugs. So last lecture we had discussed about the inhalation anesthetic. So today topic is about antidepressant. So in the antidepressant topic, I have already uploaded the two lectures of antidepressant in the previous month. So the remaining part I will upload it today. So before watching my video, please like and subscribe my channel. So let's start. In the great name of Allah. So what is depression? Depression is the feeling of sadness, hopeness. It disturbs the sleep cycle. It's also disturbed appetite and also has loss of energy, different loss of pleasures. It's also called biogenic amine theory. In this theory, there is a decreased level of monoamines, that is norepinephrine and serotonin level, and the postsynaptic and synaptic cleft will decrease. So we have to manage it, this anti-depression, and use the different antidepressant drugs in which I will discuss you people about. So depression and mania, these are the opposite to each other. The mania is a condition in which there is overproduction of these amines, that is norepinephrine and serotonin, and their symptoms includes extreme self-confidence, enthusiasm, speech problems. These are the symptoms of mania. So the antidepressant drugs directly or indirectly treat these are to maintain the level of these monoamines, that is serotonin, norepinephrine and dopamine. So there are different classes of antidepressants drugs that are: number one, SSR1, selective serotonin reuptake inhibitor. Number two, serotonin norepinephrine reuptake inhibitor. Third one, atypical antidepressant drugs. And fourth one is tricyclic antidepressant. Fifth one is MOI, that is monoamine oxidase inhibitor. So today we will discuss about that is serotonin selective serotonin reuptake inhibitor. सो सेलेक्टिव सेरोटोनिन री अपटेक इनहिबिटर की बात करें तो ये हमारे पास 300 to 3000 fold इसकी जो कैपेसिटी होगी, हमारे पास सेलेक्टिविटी वो ग्रेटर होगी कंपेयर टू अगर हम ट्रांसपोर्ट की बात करें, ठीक है, सेरोटोनिन की. सही हो गया. अब ये जो सेलेक्टिव सेरोटोनिन, ये सेलेक्टिविटी जो है कि री अपटेक जो हमारे पास साइनेप्टिक स्पेस से जो नारेपिन सेरोटोनिन दोबारा वो जा रहा है प्री साइनेप्टिक में, इसकी जो रीअपटेक है उसको ब्लॉक कर देगी, ताकि उस साइनेप्टिक स्पेस में हमारे पास जो कंसंट्रेशन है सेरोटोनिन की वो इंक्रीज़ हो जाए. जब वो इंक्रीज़ होगी तो चांसेस जो होंगे वो या सिम्टम्स होंगी डिप्रेशन की, उसकी मिनिमाइज़ किया जाए, इसको ओवरकम किया जाए, ठीक है. दिस इज़ द मैकानिज़म ऑफ एक्शन ऑफ दिस ड्रग्स, दैट इट विल वर्क इन the its proper sequence or proper way. So अब हमारे पास तो different drugs आती हैं इसमें, फ्लोक्सिटीन है, फ्लोवेक्सामाइन है, ठीक है, पराक्सिटीन है, सेरेट्रालीन है, तो ये different drugs आ जाते हैं. और most commonly जो prescribed drug है फ्लोक्सिटीन. अब जो फ्लोक्सिटीन है हमारे पास, ये childhood में भी pediatric patient में use हो रही है, depression को treat कर रही है, ठीक है. अब plus अगर हम बात की जाए side effect की, तो जो SSR1 है, ठीक है, ये हमारे पास फ्लोक्सिटीन है, तो इनके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो कम होते हैं कंपेयर टू ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट. और जो हमारे पास नेक्स्ट वन होती है जो मोनोअमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर ड्रग्स हैं, ठीक है. तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि ये प्रेफरेबल जो ड्रग ऑफ चॉइस है हमारे पास डिप्रेशन के लिए, तो ये एनजाइटी वगैरह को भी, ठीक है, सोशल एनजाइटी डिसऑर्डर है, पैनिक डिसऑर्डर है, पोस्ट स्ट्रेस ट्रोमेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, इसको भी ये हमारे पास ट्रीट कर रही है. डिप्रेशन में भी इसको हम यूज़ करते हैं, ठीक है, SSR1 को. तो इसको हम ओरली लेंगे, ठीक है, फ्लोक्सिटीन को. तो इसकी जो डोज है अगर उसकी बात की जाए या हाफ लाइफ प्लाज्मा के अंदर,
तो जो हमारे पास ब्लड में इसकी जो पीक इफेक्ट होगा वो 2 to 8 आवर, 2 से 8 घंटे ये ब्लड में इसका पीक इफेक्ट रहेगा। प्लाज्मा हाफ लाइफ की अगर हम बात करें तो 16 से 36 घंटे इसकी हाफ लाइफ होगी, ठीक है। और अगर हम इसकी देखा जाए SSR1 की बात करें, ठीक है, तो जो फ्लोक्सिटीन है इसकी बात करें तो फ्लोक्सिटीन जो है वो अपने जो इसकी क्लासेस होती हैं, ठीक है, दूसरे मेंबर से 2 रीजंस की बेस पे 2 एस्पेक्ट्स से डिफर होती है। नंबर 1, पहली तो इसकी हाफ लाइफ बहुत ज़्यादा होती है, 50 घंटे होती है इसकी हाफ लाइफ, ठीक है। इसी वजह से हम क्या करते हैं, एक्सटेंडेड रिलीज प्रिपरेशन में ये अवेलेबल होती है और ये हफ्ते में एक दफ़ा फ्लोक्सिटीन को हम देंगे, सही है, वंस अ वीक, हफ्ते में एक दफ़ा यूज़ करनी है। सेकंड, अगर हम बात करें इसका जो मेटाबोलाइट होता है S-enantiomers, वो जो होता है, ठीक है, सेकंड इसकी ये रीज़न है कि इसका जो मेटाबोलाइट होगा S-enantiomers, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, SNR फ्लोक्सिटीन, उसकी जो हाफ लाइफ की अगर हम बात करें तो उसकी हाफ लाइफ होती है वो 10 दिन होती है, ठीक है, 10 डेज, मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। तो ये इन 2 एस्पेक्ट की बेस पे क्या होती है, बाकी मेंबर से क्या होती है, डिफरेंट होती है, ठीक है। साइड इफ़ेक्ट की अगर हम बात करें तो साइड इफ़ेक्ट भी इसके कम होते हैं, कार्डिक अरिथमिया वगैरह को इंड्यूस नहीं करती है, सही है। तो ये चीज़ें जो हैं मेनली मोस्ट इम्पॉर्टेंट होती है इसकी, ठीक है, जो क्या करती है इसको बाकी मेंबर से क्या करती है, अलग रखती है, ठीक है। बाकी इसके थेरेपेटिक यूज़ के बारे में बता दिया कि एनजाइटी में भी इसको यूज़ करते हैं, डिप्रेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट चॉइस ऑफ ड्रग्स होती है हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इसके एडवर्स इफेक्ट में, तो एडवर्स इफेक्ट हमारे पास ये आते हैं कि वो एक नाजिया वोमिटिंग होगी, ठीक है, इसके अलावा हमारे पास ये है कि स्लीप डिसऑर्डर्स होगा, ठीक है, स्लीप डिसऑर्डर के बाद हमारे पास स्लीप डिसऑर्डर के अलावा भी कुछ ऐसी होंगे इसके एडवर्स इफेक्ट में, जिस तरह सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग है, ठीक है, ये होगा। इसके अलावा बाकी भी मसल वीकनेस हो सकती है, ठीक है, लॉस इन वेट हो सकता है, ठीक है, एनोरेक्सिया हो सकता है, एनोरेक्सिया नर्वोसा, तो ये सिम्टम्स देखने को मिल सकती हैं। कंट्रा इंट्रगेशन की अगर हम अब साइड इफ़ेक्ट में देखें तो बेसिकली ये इसका रोल होता है कि स्लीप में, और प्लस सेकंड जो हमारे पास सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग, और थर्ड टीनेज में इसको कैसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें स्लीप में, तो जो प्रोक्सी जो फ्लोक्सिटीन है और पारोक्सिटीन है हमारे पास, ये जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट का यूज़ होगा कि ये हमारे पास यूज़ होती हैं, ये स्लीप को क्या करती हैं, इनकी सिडेटिव प्रॉपर्टी ज़्यादा होती है कंपेयर टू एक्टिवेटिंग, ठीक है। तो ये क्या करेंगी, सिडेशन काज करेंगी और उन पेशेंट को ट्रीट करती हैं जो इनको स्लीप का में डिफ़िकल्टी होगी। दूसरी तरफ अगर हम बात करें सिट्रालिन और फ्लोक्सिटीन, तो ये हमारे पास क्या है कि ये उन पेशेंट के लिए होंगी जिनके क्या होगी कि फटीग वगैरह होगी, थकावट होगी, ठीक है, सोमलिनेंस होगी, ठीक है, तो इनके लिए क्या करेंगी, एक्टिवेटिंग का काम करेंगी, एंटी डिप्रेशन जो एक्टिवेशन का काम कर रहे हैं उसके लिए हम ये 2 ड्रग यूज़ करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट फिर हमारे पास फिर इसकी बेस के पे हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं कि किन केसेस में जिन पेशेंट में स्लीप की डिफ़िकल्टी होगी उसमें कौन सी ड्रग, जिनमें क्या होगा कि वीकनेस होगी, फटीग वगैरह होगी, इसके लिए कौन सी ड्रग्स को यूज़ करना। फिर सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग के लॉस ऑफ लिबिडो मींस के लॉस इन सेक्सुअल डिज़ायर में लॉस हो जाना, ठीक है, प्लस इसके अलावा क्या होगा कि जो डिले इजेक्शन होगा, ठीक है, कि इजेक्शन जो हो रही है स्पर्म्स की वो डिले हो जाएगी, सही है। तो इसको फिर ट्रीट करने के लिए हमारे पास ये होगा कि किस तरह इनको सेक्सुअल डिसफंक्शन को मैनेजमेंट करेंगे। तो हम ऐसे एंटी डिप्रेसेंट को रिप्लेस करते हैं इन ऐसे एंटी डिप्रेसेंट के साथ जिनके एडवर्स इफ़ेक्ट या साइड इफ़ेक्ट कम हो, जिस तरह बिसप्रोपीन है, ठीक है, मिर्तजापीन है, ठीक है, इनके साइड इफ़ेक्ट कम होते हैं सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग को ट्रीट। इसके अलावा हमारे पास सिडेनिफिल है, ठीक है, टेडिनिफिल, ये इसको हम क्या करते हैं ऐसी ड्रग्स को यूज़ करते हैं चूँकि मिनिमम साइड इफ़ेक्ट कम से कम होंगे, ठीक है, तो इसको जो सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग है इसको हम ट्रीट कर लेंगे, ठीक है। लास्ट पे टीनेज में कि ऐसे पेशेंट जो होते हैं टीनेजर में इसको किस तरह, तो टीनेजर में यही है कि आपने क्या करना है कि ऐसी वही
कि आप डोज पे बात आ जाती है कि फ्लुक्सिटीन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। आपने क्या करना है कि जो FDA अप्रूव्ड ड्रग्स होती हैं, ठीक है, चिल्ड्रन के लिए भी वही कि फ्लुक्सिटीन है, ठीक है, पैराक्सिटीन है, फ्लुक्सावीमीन है, ठीक है, फ्लुक्सामाइन है। अब ये हमारे पास ऐसी ड्रग्स जो FDA अप्रूव करता है, ठीक है, कि आप क्या करेंगे चिल्ड्रन में भी इसको यूज़ कर सकते हैं या डिप्रेशन वाले पेशेंट में। तो फ्लुक्सिटीन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, FDA अप्रूव है, अप्रूव ड्रग है, और इसको हम चाइल्डहुड डिप्रेशन में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें फिर आ जाता है हमारे पास के कंट्रा इंडिकेशंस, ठीक है, कि कौन कौन सी ड्रग के साथ आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। एक बात मैं आपको बताना भूल गया कि जो सर्टर कुछ ऐसी ड्रग्स होती हैं हमारे पास, ये SSRI वाली हैं, कि इनकी जो फूड के साथ इंट्रैक्शन है वो कम होगी, एक्सेप्ट सर्ट्रालीन। अब जो सर्ट्रालीन होती है फूड के साथ जब आप इसको देंगे तो इसकी एब्जॉर्प्शन क्या हो जाती है, इंक्रीज़ हो जाती है। फिर कंट्रा इंडिकेशन की बात कर रहा था, तो कंट्रा इंडिकेशन में ये होता है कि जो आइसोइंजाइम होता है, ठीक है, CYP4 CY2D6। अब ये जो CY2D6 है ये डिफरेंट ड्रग्स जो होती हैं उसकी मेटाबॉलिज्म करता है, उसकी एक्सक्रीशन करवाता है, ठीक है। अब मेटाबॉलिज्म कर रहा है कौन सी, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट की, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो एंटी साइकोटिक्स ड्रग्स होती हैं उसकी हमारे कर रहा होता है, मेटाबोलाइज कर रहा होता है, ठीक है, उनको। उसके बाद हमारे पास कौन सी ड्रग्स हैं जो आ जाती हैं, अल्ड्रिन मस्करिन जो बीटा एगोनिस्ट वाली हैं, एंटी अरिथमिक ड्रग्स हैं, ठीक है, इसकी क्या करता है मेटाबॉलिज्म करवा रहा है। तो मेटाबॉलिज्म करवा रहा है, जब आप फ्लुक्सिटीन और पैराक्सिटीन यूज़ करेंगे तो क्या करेगी, इस एंजाइम को ब्लॉक कर देगी, इसको इनहिबिट करेगी। जब इनहिबिट करेंगी तो इनकी मेटाबॉलिज्म नहीं होगी, ये जो ड्रग्स हैं, जब मेटाबॉलिज्म नहीं होगी प्लाज्मा में इनकी कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ होगी। जब प्लाज्मा में इनकी कंसंट्रेशन इंक्रीज़ होगी तो एडवर्स इफ़ेक्ट जो होंगी वो साइड इफ़ेक्ट, डिफरेंट रिएक्शन हमें देखने को मिलेंगे। तो बींग अ फार्मासिस्ट वी हैड नाउ द ड्रग्स that contraindicated drugs don't use in the combinations. The pharmacist will check the prescription of the patient, that they check the history or they check the medications before the administration of these drugs to the patients or compliance to have to achieve this. अब ये चीज़ें फार्मासिस्ट को देखनी है कि कौन से ड्रग्स जो हैं कंट्राइंडिकेटेड है, तो इसको अगर कोई इस तरह की है तो उसको पेशेंट को गाइड करना है, उसकी काउंसलिंग करनी है कि ये ड्रग जो है आपने इसके साथ यूज़ नहीं करना, सही हो गया। अब फिर हमारे पास ये था कि अब जो SSR1 है, अब SSR1 का ये नहीं सिर्फ फंक्शन के जा इन्होंने सेरोटोनिन की जो री अपटेक है उसको ब्लॉक कर दिया, ठीक है, एडिशनल इफेक्ट भी होगी, इसकी वीक एक्टिविटी होगी, मस्करेनिक ब्लॉकिंग इफेक्ट भी होगा, वीक होगा, ठीक है, स्पेशली अल्फा एडर्नर्जिक इफेक्ट को ब्लॉक करेगी, हिस्टामिनिक इफेक्ट भी होगा इसका, कि उनको भी क्या करती है ब्लॉक करती है, लेकिन वीक प्राप्ति होगी, ठीक है। तो ये फिर जो है इसके साइड इफ़ेक्ट कंट्रा इंडिकेशन हमें देखने को मिल सकते हैं। प्लस क्या है कि आपने अगर डिसकंटिन्यूएशन कर दी है, ठीक है, आप क्या है कि यूज़ कर रहे थे सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, तो आपने क्या कर लिया है कि यूज़ करते करते आपने इसको डिसकंटिन्यू, अब इसको जो इम्प्रूवमेंट के लिए हमें मूड को या जिस डिफरेंट सिम्टम्स होती हैं इसको ठीक है रिड्यूस करने के लिए 2 वीक्स चाहिए होते हैं फ्लुक्सिटीन वगैरह आप यूज़ करें, लेकिन ये होता है कि आप जो मैक्सिमम रिजल्ट्स को अचीव करने के लिए 12 वीक्स चाहिए होते हैं हमें, ठीक है। प्लस अब विदड्रॉल की बात कर रहा था कि आप इस्तेमाल करते करते SSRI जो है उसको अगर आपने छोड़ दिया तो विदड्रॉल में डिफरेंट सिम्टम्स आ सकती हैं, ठीक है, तो उसमें हाइपरथर्मिया वगैरह हो सकता है, ठीक है, प्लस क्या हो सकता है वही कि मसल वीकनेस हो सकती है, हेडिक्स हो सकता है, ठीक है, तो ये जो फैक्टर्स हैं ये देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, नौजिया वगैरह ये चीज़ें इंड्यूस हो सकती हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपने क्या करना है कि अकॉर्डिंग टू फार्मासिस्ट आपने क्या करना है, उसे इंस्ट्रक्शन लेनी होती है कि कैसे इसकी यूज़ करना है, ठीक है, कौन सी हमने ऐसी रूट को डोजेज फॉर्म या कैसे इसको लेना है, ठीक है, डोज कितनी है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें। तो थैंक यू वेरी मच, दिस आर ऑल अबाउट टुडे टॉपिक दैट इज़ डिप्रेशन वी हैड डिस्कस अबाउट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ड्रग इन दिस SSRI इज़ फ्लुक्सिटीन और सो चॉइस ऑफ ड्रग्स
इन द डिप्रेशन एंड आल्सो ट्रीट द एनजाइटी डिसऑर्डर आई हैड डिस्कस यू पीपल. So these are all about today's presentation topic. So anyone have any single question, you can ask in the comment box. And thank you very much.